गुड मॉर्निंग बच्चों। लगा दे रहा हूँ, देखो ट्रेन देखो कैसे जा रही है, फंस गई ट्रेन। इसको मैं जल्दी से हेल्प कर देता हूँ। वाह ट्रेन चली गई। और देखो सारे ट्रैक्टर और टाली कैसे चलते हैं, देख लो। वेरी गुड, वेरी नाइस। प्रांजल आप साइड में जाओ, आप जल्दी से उस वाले सामने वाले को हेल्प करो, देखो गिरने वाला है। वेरी गुड प्रांजल, वेरी नाइस, वेरी गुड। आजा आजा, इधर लेके आ जाओ उसको, उधर पीछे लेके आ जाओ मेरे पास। वेरी गुड प्रांजल, इतनी अच्छी। वो ट्रेन रुक गई। वो ट्रेन फंस गई लग रहा है। वो ट्रेन को तो मैंने हेल्प कर दिया। वाह यहाँ पे देखो कैसे छुपा हुआ है, कैसे छुपा। वाह देखो कितने अच्छे से चल रहा है। वाह कुर्सी के ऊपर चढ़ जा रहा है। इस तो अंदर चला गया कुर्सी के, देखो कैसे अंदर घुस गया। इसको मैं बाहर निकाल के हेल्प कर देता हूँ। वाह इसके ऊपर रख देता हूँ, ठीक है। वाह वाह देखो कितने अच्छे चल रहे हैं। ये देखो खिलौने सारे। और मैं देखता हूँ कि किसी, देखो वाह इतना सारा लोड लेके चल रहा है, देखो कितना अच्छा है। वेरी गुड, वेरी नाइस। वो ये देखो जैक के अंदर कैसे सारे छुपे हुए हैं। यार इन लोग मैंने बचा लिया। ये तो अंदर छुपे थे, देखो कैसे चल रहे हैं। वो वेरी गुड, वेरी नाइस। देखो बड़ा वाला ट्रैक्टर, वेरी गुड। ये देखो बच्चों, वो सारे अंदर कितने छुपे हुए हैं। जाके इन सारों को मैं बाहर निकालता हूँ एक एक करके। वाह देखो सारे अंदर जाके पहले से छुप गए हैं, खेलना ही नहीं चाहते हैं साले। ये सबको मैं बाहर निकाल लिया। वाह देखो कैसे अंदर छुपे हैं सारे, देख लो। वाह देखो सब जाके अंदर छुप गए हैं गुफे में, गुफे के अंदर सारे छुप गए हैं। इनको मैं बचा लेता हूँ, बाहर निकालता हूँ सारे। अभी नहीं तो यहाँ पे सिर आ जाएगा, वहाँ फिर बारिश हो जाएगी, इसलिए सारे अंदर छुप गए थे। वाह ट्रेन को मैं चालू कर रहा हूँ। ट्रेन देखो कैसे जा रही है। वेरी नाइस। ट्रेन देखो कितनी अच्छे से चल रही है। अब सारों खिलौनों को देखो मैं एक एक करके आगे कर रहा हूँ। वेरी गुड, वेरी नाइस। प्रांजल, प्रांजल आप कहाँ चले गए? सारी गाड़ियों को जल्दी से लेके आओ बाहर। वाह सारी गाड़ियाँ देखो कैसे जा रही हैं। वाह कितना अच्छा लग रहा है। इतना सबको इकट्ठा कर लिया, देख लो सारे सब एक जगह खड़े हुए और कितने अच्छे लग रहे हैं। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। ये देखो ये कैसे छुपा हुआ है, कहीं जाने का नाम ही नहीं ले रहा है। चलो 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 आप भी साथ चलो सारे लोगों के। वेरी गुड, वेरी नाइस। इतने लोग कैसे साथ में खड़े, देखो सबको। ये ट्रैक्टर के अंदर बहुत ताकत, देखो सारे लोग कैसे धक्के मारे, देखो सब अपने ऊपर पलटते चले जा रहे हैं। वाह वेरी नाइस, वेरी गुड। सबको धक्का मारते चला जा रहा है, तो सारे ऊपर गिर रहे हैं। जल्दी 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 लाओ इसको, ट्रैक्टर को लाओ, सारे ट्रैक्टर टाली। वो इसका तो ये गिर गया, अब कैसे सारे इस पर लदेंगे। मैं इनको लाता हूँ, रुक जाओ रुक जाओ रुक जाओ। वेरी गुड, वेरी नाइस। रुक जाओ, मैं सारे लोग को एक साथ पे रखता हूँ और फिर सबको एक में रख लेता हूँ, ठीक है। आप लोग देखना, देखो मैं सारे लोग को एक साथ रख रहा हूँ, लाद रहा हूँ। इसको भी रख दे रहा हूँ, ये भी चल नहीं पा रहा है, इसका भी पैर टूट गया। सबको हेल्प करते हैं, इसके ऊपर रख के इसको हम लोग दूर तक लेके चले जाएंगे, ठीक है। वेरी गुड, वेरी नाइस। वो इतने लोग देखो यहाँ पे पड़े हुए हैं, इनको जल्दी जल्दी लेके चलते हैं, जल्दी जल्दी लेके चलते हैं, जल्दी जल्दी लेके चलते हैं। वो जल्दी लाओ जल्दी लाओ जल्दी लाओ, यहाँ पे रखते हैं, लाइन में लगाते हैं सारे लोग। जल्दी जल्दी, बारिश आने वाली है, बारिश आने वाली है, जल्दी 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 जल्दी। ये देखो यहाँ पे देखो कैसे छुपा हुआ। वो वेरी गुड। ट्रेन देखो, ट्रेन को धक्का मार दिया है, देखो ट्रेन को धक्का मार, ट्रेन रुक गई है। ट्रेन चलो चलो जल्दी चलो। वेरी गुड, वेरी नाइस। वो कुर्सी पे देखो ये सारे बैठे हुए हैं, ठीक है। वेरी गुड, वेरी नाइस। ये देखो यहाँ पे आगे छुप गए सारे लोग, सबको मैं अभी निकालता हूँ एक एक करके। देखो सब ऊपर अटक गए हैं, जल्दी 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 नीचे आ जाओ, सारे नीचे आओ, सारे नीचे आओ। ऊपर से सभी नीचे आ जाओ, सभी नीचे आओ। यहाँ आप भी आ जाओ, आ जाओ आप भी नीचे आओ। भी देखो अंदर देखो कितने लोग छुपे हुए, सारे गुफा के अंदर चले गए। अब इन्हें मैं बाहर निकालूंगा, इनको भी देखो मैं साथ में रख लेता हूँ। देखो सारे ट्रैक्टर यहाँ पे आ गए, मैं सबको एक साइड लगाता हूँ, इसको भी देखो एक साइड लगाता हूँ। देखो कैसे ये भी जा रहा है। सभी लोग चलो जल्दी जल्दी अंदर घुस जाओ, में चलो। हेलो, वेरी गुड। छोटे वाले को मैं यहाँ पे रख देता हूँ, इसकी मदद करता हूँ, ये चल नहीं पा रहा, इसको भी इसके ऊपर रख देते हैं। वेरी गुड, वेरी नाइस। सारे लोग ऊपर आ जाओ, सारे लोग साथ में चलते हैं, अकेले अकेले नहीं चलते हैं, देख लो। वेरी गुड, अच्छा आप भी आ जाओ, आप भी आ जाओ। चलो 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 साथ में चलो, आप अकेले ऊपर चलो। वेरी गुड, ठीक है। वो ये तो गिर गए, से चोट लग गई। ओ चलो आ जाओ, आप इस पे बैठ जाओ, ऊपर बैठ जाओ। अब कुछ चोट लगी, आ जाओ ऊपर, ऊपर आ जाओ, आप भी ऊपर आ जाओ। वेरी गुड, चलो आप भी ऊपर आ जाओ, आपको भी चोट लग गई। वो ये भी गिर गया।
चलो ठीक है, आप भी ऊपर आ जाओ। सारे लोग बहाने बना रहे हैं, गिर जा रहे हैं झूठे झूठे। वेरी गुड, देखो कितनी बड़ी लाइन लग गई यहाँ से वहां तक, सारे लोग अपने घर में जा रहे हैं, देखो एक साथ जा रहे हैं। वेरी गुड। देखो ये बेचारा फिर गिर गया, फिर उसकी मदद करनी पड़ेगी मुझे। वो देखो कहाँ तक जा रहे हैं सब, ठीक है, वेरी गुड, वेरी नाइस। चलो ठीक है, आप लोग भी आ जाओ। ये सारे थक गए। ट्रेन देखो फंस गई है, ट्रेन को चोट लग गई क्या फिर से? वाह, ट्रेन को लग रहा है चोट लग गई। ट्रेन तो चल रही है, और चल रही है, चल रही चल रही। वेरी गुड, वेरी गुड। वाह, चलो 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 चलो, ठीक है ठीक है, ट्रेन तो चल रही है। आ जाओ, आप भी आ जाओ, आ जाओ आ जाओ। चलो ठीक है, सारे लोग साथ में खेलते हैं, साथ में खेलते हैं, अकेले अकेले नहीं रहते हैं। देखो आप लोग भी आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ। ये देखो कितने अच्छे अच्छे लोग हैं, साथ में चलते हैं सब। अब देखो यहाँ से कितनी तरीके से लोग चल रहे हैं। वेरी गुड, वेरी नाइस। देखो वहाँ पे सामने उतनी बड़े घर के धक्के मारने से वो कैसे साथ में चल रहे हैं। यो, पलटी खा गया ट्रैक्टर, ट्रैक्टर तो पलटी खा गया, ट्रैक्टर पलटी खा गया, इसको भी लाते हैं। वेरी गुड। सर तो ऊपर बैठे हुए, चलो आ जाओ, आप भी नीचे आओ, सभी नीचे आओ, सारे लोग मिलकर मेहनत करते हैं, तभी धक्का लग पाएगा, तभी इतनी बड़ी गाड़ियां बन गई, सब साथ में चल रही हैं। वेरी गुड। चलो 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 चलो, आप लोग भी चलो, पीछे से धक्का मारो, जल्दी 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 धक्का मारो, सारी गाड़ियाँ एक साथ चलेंगे, चले चले चलेंगे, चले चलेंगे। वो देखो कैसे सब धक्का मार रहा है, वो अकेले अकेले अकेले, वो इतना दूर तक सब चले गई। ठीक, वेरी गुड, थैंक यू।